हाइपरलूप असल में एक वैक्यूम ट्यूब के अंदर चलने वाली हाई स्पीड कैप्सूल ट्रांसपोर्ट सिस्टम है। इसे आप एक बहुत बड़ी पाइपलाइन समझ सकते हैं, जिसमें से हवा को लगभग पूरी तरह से निकाल दिया जाता है। जब हवा ही नहीं होगी तो घर्षण भी बहुत कम हो जाएगा, और यही कारण है कि हाइपरलूप कैप्सूल 1000 से 1200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकता है। अब सवाल है, ये काम कैसे करता है? हाइपरलूप में एक लंबी ट्यूब बिछाई जाती है जो पूरी तरह से सील्ड होती है।